हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्मार्ट हेल्प में। बीच में बहुत दिन जो वीडियो अपलोड नहीं किया उसके लिए आप सभी को सॉरी। और आज की वीडियो में हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू विस्टार का जो वॉशिंग मशीन है, फुल्ली ऑटोमेटिक जो रोबोटिक सीरीज है, इसका आज वीडियो के अंदर हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का वॉशिंग मशीन है और फुल कॉपर्ड मोटर है इसमें, और अच्छे खासे आपको यहाँ पर फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। प्लस इसकी एमआरपी बिल्कुल ही कम है, यानी कि जो गोदरेज, सैमसंग जैसे एलजी वगैरह के जो वॉशिंग मशीन आते हैं फुल्ली ऑटोमेटिक, उससे तो बहुत ही बेहतर क्वालिटी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। प्लस आपको यहाँ पर एमआरपी यानी इसकी रेट जो है यहाँ पर आपको बिल्कुल ही लो मिल जाएगी, यानी कि बहुत ही सस्ती रेट में आपको ये फुल्ली ऑटोमेटिक 6.2 kg का वॉशिंग मशीन आपको मार्केट में मिल जाएगा। बहुत ही शानदार चीज है और अच्छी क्वालिटी है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आपने अभी तक हमारे चैनल स्मार्ट हेल्प को सब्सक्राइब नहीं कराए तो सबसे पहले आप हमारे चैनल स्मार्ट हेल्प को सब्सक्राइब कर दें और पास में दे रखी नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर करें, जिससे कि आपको हमारे फ्यूचर में आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहेगा और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे। तो हम कोशिश करेंगे कि कंटिन्यू आपके लिए वीडियो अपलोड करते जाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये विस्टार की 6.2 kg की फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, जिसका आज इस वीडियो के अंदर हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर अच्छी क्वालिटी की आपको यहाँ पर वॉशिंग मशीन मिल जाएगी। इसका फैब्रिक अच्छा, यानी कि इसकी जो क्वालिटी है यहाँ पर, इसकी बॉडी वगैरह फुल्ली आपको यहाँ पर आयरन की बॉडी मिल जाएगी अच्छी क्वालिटी की, और अच्छी वॉशिंग मशीन है। और आपको यहाँ पर मिलेगा ये लोअर पार्ट में जो इसके बेसमेंट में नीचे की तरफ जो लगता है इसका ये प्लास्टिक का यहाँ पर कवर, इसको आपको यहाँ पर मिल जाएगा साथ में इस वॉशिंग मशीन के। आपको बताता हूँ पास से थोड़ा। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर दे रखा है डिटर्जेंट बॉक्स, यानी कि अपना आप वॉशिंग पाउडर यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं वॉशिंग मशीन की बैलेंसिंग, यानी कि आप जहाँ पर रखते हैं वहाँ पर वॉशिंग मशीन टेढ़ा मेढ़ा रखा हुआ तो नहीं है ज़मीन पर, उसके लिए यहाँ पर दे रखा है, उसके लिए यहाँ पर दे रखा है बैलेंसिंग के लिए। इसके बाद इसके फीचर्स आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर डिस्प्ले मिल जाएगी और पास में दे रखे हैं अच्छे खासे ऑप्शन। यहाँ पर दे रखा है स्टार्ट और पोज वाला, इसके नीचे दे रखा है ऑन ऑफ का। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये 6.2 kg की वॉशिंग मशीन है। यहाँ पर ये प्रोग्राम, फिर सेट, प्रोसेस और वाटर लेवल का यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं। और ये है वॉशिंग मशीन विस्टार का, यानी कि अच्छी क्वालिटी का वॉशिंग मशीन है। आपने ओरिजिनल नाम के ब्रांड से सुना होगा, उसी ब्रांड का ये वॉशिंग मशीन है, वही ब्रांड इसको असेंबल्ड करती है। अंदर से आपको बताता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर साथ में आपको मिल जाएगी यहाँ पर ये आउटलेट वाली पाइप। और आपको मैं बताता हूँ, और आप यहाँ पर देख सकते हैं अच्छी क्वालिटी आपको यहाँ पर पाइप मिल जाएगी, शानदार क्वालिटी की पाइप है। वाटर इनलेट वाली, यानी कि वाटर अंदर सप्लाई करने के लिए पाइप है, बहुत ही शानदार क्वालिटी की पाइप है। आप देख सकते हैं ये वाला जो प्लास्टिक का दे रखा है कवर नीचे की तरफ लगाने के लिए, यानी कि कोई भी चूहा वगैरह इस वॉशिंग मशीन के अंदर घुसे ना, कोई भी जानवर इसके अंदर ना घुसे, इसके लिए दे रखा है ये कवर। और यहाँ पर आपको ट्रांसपेरेंट, पूरा फुल्ली ट्रांसपेरेंट आपको यहाँ पर कवर मिल जाएगा। अच्छा लुक है इस वॉशिंग मशीन, आप देख सकते हैं अच्छी क्वालिटी का है। 6.2 kg की फुल ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है और शानदार चीज़ है। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें। और अगर आपको ये परचेज करनी है तो आप मार्केट से परचेज कर सकते हैं, क्योंकि अच्छी क्वालिटी की आपको यहाँ पर वॉशिंग मशीन मिल जाएगी। मैं यहाँ पर किसी कंपनी को यहाँ पर प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, बेस्ट क्वालिटी की आपको यहाँ पर वॉशिंग मशीन मिल जाएगी। प्लस इसका जो कवर्ड वगैरह, यानी कि फुल बनी हुई जो वॉशिंग मशीन है बहुत ही शानदार है। आपको यहाँ पर पूरी आयरन की बॉडी मिलेगी, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है और थोड़ी हैवी भी है, यानी कि बिल्कुल लाइट वेट नहीं है, कोई धक्का मार के गिरेगी नहीं। आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही हैवी वॉशिंग मशीन है और अच्छी क्वालिटी की है, ब्रांड अच्छी है। तो मार्केट से आप परचेज कर सकते हैं इसको मात्र 12,500 रुपये में, यानी कि 12,500 के अंदर इसको आप मार्केट से परचेज कर सकते हैं। अच्छी क्वालिटी की वॉशिंग मशीन है, ओरिजिनल ब्रांड इसको बनाती है, असेंबल करती है, यानी कि अच्छी ब्रांड है। आप मार्केट से इसको परचेज कर सकते हैं। आप एलजी और सैमसंग यानी कि पैनासोनिक वगैरह परचेज करते हैं फुल्ली ऑटोमेटिक, तो उससे 10 लाख गुना अच्छी है और अच्छी क्वालिटी है और अच्छी प्राइस आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो?
अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर दें, लाइक कर दें, और ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल स्मार्ट हेल्प को सब्सक्राइब कर सकते हैं और पास में दे रखी नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर करें, जिससे कि आपको हमारे फ्यूचर में आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।